કોઈન ડીસીએક્સ ભારતનું સૌથી મોટું અને પ્રથમ એફઆઈયુ રજિસ્ટર્ડ ક્રિપ્ટો એક્સચેન્જ નમસ્તે વેબ થ્રી ના નવમાં પ્રકરણનું આયોજન કરે છે જે વેબ થ્રી શિક્ષણ પહેલ છે સુરતમાં આયોજિત એડિશનની થીમ છે નેક્સ્ટ જનરેશન ઇન્વેસ્ટમેન્ટ તકો સાથે સંપત્તિને પ્રોત્સાહન આપવું કોઈન ડીસીએક્સ ના સંસ્થાપક શ્રી સુમિત ગુપ્તાએ જણાવ્યું હતું કે ક્રિપ્ટો એક નવા એસેટ ક્લાસિક તરીકે ઉભરી આવ્યું છે જે ભારતીય રોકાણકારોને તેમના પોર્ટફોલિયોમાં વૈવિધ્ય લાવવા માટે પ્રોત્સાહિત કરે છે ક્રિપ્ટો રોકાણકારોની દ્રષ્ટિએ ભારત અગ્રેસર છે કોઈપણ એસેટ

दस में से एक शहर है जो जिसमें सबसे ज़्यादा क्रिप्टो इन्वेस्टर्स हैं हमारा पंद्रह मिलियन कस्टमर बेस है जिसमें से एक परसेंट हमारा जो इन्वेस्टर है वो सूरत से है तो क्रिप्टो आपको पता है कि एक अपकमिंग एसिड क्लास है तो हम यही समझाना चाहते हैं सारे यूज़र्स को कि जैसे आप ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट्स में इन्वेस्ट करते हैं जैसे आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं वैसे आप क्रिप्टो में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं ये एक अपकमिंग एसेट क्लास है और जैसे बोलते हैं ना कि यू शुड नॉट कीप ऑल द वन बास्केट तो आपको अगर अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करना है सपोज अगर आपके पास सौ रुपए हैं तो सौ रुपए में से दस रुपए आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने की सोच सकते हैं मैं आपको क्रिप्टो स्टॉक मार्केट के माध्यम से समझाना चाहूँगी क्योंकि स्टॉक मार्केट बहुत ही पुरानी है तो स्टॉक मार्केट में जैसे ब्लू चिप स्टॉक्स होते हैं मिड कैप स्टॉक्स होते हैं स्मॉल कैप स्टॉक्स होते हैं और पेनी स्टॉक्स होते हैं वैसे ही क्रिप्टो में जो टोकन्स होते हैं उनके फंडामेंटल वैल्यूज होते हैं और वो ब्लू चिप से लेकर मीम तक होते हैं तो जो भी एक इन्वेस्टर है जिसने अभी अपनी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करना स्टार्ट करना है हम उनको ये बोलना चाहेंगे कि उनको जब कंपनीज जैसे बिटकॉइन है इथीरियम है उनमें इन्वेस्ट करना चाहिए और हर टोकन का एक फंडामेंटल वैल्यू होता है ठीक है जैसे हर कंपनी की एक बैलेंस शीट होती है जिस स्टॉक्स में आप इन्वेस्ट करते हैं वैसे ही हर टोकन का एक फंडामेंटल वैल्यू होता है तो इन्वेस्टर को वो फंडामेंटल वैल्यू समझ कर टोकन में इन्वेस्ट करना चाहिए